हेडलाइट वेडलाइट पूरा भसक गया है। हेडलाइट सब बता दीजिए। और अभी आगे चक्का खुला हुआ है, अभी बहुत कुछ है, अभी भी ब्रांड है, फुल रेडी, एकदम फुल टायर्ड हो गया। बहनों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे एक और ऐसे व्लॉग पे जिसमें कि आज हम अपना बाइक को देंगे सर्विस में। बाइक का हालत बहुत ज्यादा खराब हुई है भैया। बाइक जो है एकदम दम पंप तोड़ दी है और कुछ नहीं हो रहा। बाइक बोल रहा है सब कुछ कर रहा है लेकिन हम लोग ध्यान नहीं दे रहा। तो A few moments later. भाई लोग फाइनली 3-4 दिन के बाद आज हम बाइक को दे दिया सर्विस में। 2-3 दिन से आज देंगे सब सामान वामान लेके आया। और ये रहा मेरा बाइक। और ये भाई अभी बाइक को पहले वॉश करेंगे अच्छा से, उसका बाद भी जो काम स्टार्ट होगा गाड़ी। हाँ चाबी दे रहे, रुको ना यार। अरे हम सही से साफ करोगे? हाँ भाई साफ करेंगे, आगे हाँ क्या सोच लो भैया क्या होगा अगर ये मेरा बाइक वॉश नहीं करेगा सही से, तो उसको पता है उसका चूल का कहाँ शुरू होगा। देख सकते हो आप लोग, चूल दिखा दो हल्का से। अभी चोरी नहीं खोलोगे, बाद में दिखा देगा भैया। चूल को देखिएगा, एक नंबर स्ट्रेट विस्ट्रेट करके हाईलाइट वाईलाइट किया है, बहुत जानदार। अब बाइक का हालत देखोगे आप लोग, देखो पूरा धुला जमा है। अरे वाह कादा जमा हुआ भाई। ओ भाई चाप क्या लो हम लोग तो है भाई। करो भाई, सही से करो, सही से करो। उसका बाद कादा जम गया यार। दुकान आया है तो काम भी करेंगे और वहाँ भी जाकर देखेंगे। और दुकान में भाई साहब तो आया नहीं है, गेम कर दी से आज हमने कल भी छुट्टी किया, आज भी छुट्टी की। तो भाई लोग बाइक वाइक धुलाई हो गया और ये चक्का वक्का खुला है। और रबर का हालत देख सकते हो आप लोग। ड्रम का जो रबर है पूरा घिस गया, अभी जा रहे ड्रम का रबर लाने। और पीछे चक्का खुला हुआ है, काम वाम चल रहा है। ठीक है ना, रबर खाली चेंज कर, बैरिंग वैरिंग सब तो सही है। एक तो नया बीमारी, बैरिंग भी निकल गया बाहर चक्का से, देख सकते हो आप लोग। बैरिंग पूरा हिल रहा है, अभी बैरिंग भी लाने जाना है। 6 hours later. ये सब सामान आ गया है और सॉकर खराब लीक हो गया भाई। ओ भाई क्या कर रहे हो भाई? ओ भाई गंदा हो यार। ठीक है होने दो। अभी एक तो सॉकर भी चले गया, कागज दांत काट लेंगे हाथ में। समझ में नहीं आ रहा कागज चेंज हो रहा है। ओ भाई सॉकर देखो ना भाई, पूरा लीक हो गया भाई। तो लीक हो गया भाई, वो भी चेंज करा दो भाई। देख रहे बता रहे। बैरिंग आया है, बैरिंग आया, देख सकते हो आप लोग। ये रहा बैरिंग, लगाओ बैरिंग लगाओ। हाँ भाई लगा रहे भाई। फाड़ के लगाओ ना, हमारे थोड़ा सा आगे से चड़क लगा डालो। लाओ भैया ओपनिंग किया जाए बैरिंग का। अभी हम इसको खुला रहे हैं, इसको थोड़ा सा काला वाला मारेंगे, समझे ना आप लोग। बाइक को फुल रेडी करेंगे हम लोग। क्या बोल रहे हो तुम? हाँ भाई वो पत्थर होगा, देखो ना भाई पत्थर होगा। और अभी देख सकते हैं आप लोग, पीछे का काम पूरा कंप्लीट हो चुका है। टायर वायर जितने हैं सब कंप्लीट हो चुका है। अंकल जो थे हमारे वो पूरा कंप्लीट कर दिए। और अभी बचा ये सिर्फ सॉकर का प्रॉब्लम, जो कि एक सॉकर लीक था। तो हम एक सॉकर लाया था चेंज करने के लिए, लेकिन वो एक सॉकर जो लाया था वो बड़ा हो गया थोड़ा सा। तो अभी दूसरा सॉकर भी लगेगा, दूसरा सॉकर लाने का हिसाब है। ये खुल गया। ओ भाई बहुत जाम है भाई, खुला नहीं। और अभी भाई लोग हम भी काम वाम कर रहे हैं। हमको भी तो काम करनी होगा ना, मेरा भी तो बाइक है ना। मेरा हालत देख सकते हो आप लोग। हम जान स्प्रे मार लिया और मेरा हाथ का हालत देखो आप लोग, पूरा हाथ काला हो गया मेरा। अभी हाथ धो रहे हैं और काम वाम कर रहे हैं। काम भी तो करना जरूरी है ना, वो भी काम जरूरी है, ये भी काम जरूरी है। तो वो लोग अभी सब गया खाना खाने, हम खाना वाना खा के आया। स्प्रे मार लिया हम, वो हमको जो करना था हम कर लिया। और अभी काम वाम करते हैं। और ये देखो हाथ का हालत, मेरा भी हालत देखो पूरा ख़राब हो। लोग हम आया और अभी ये प्लग व्लग निकालना। और अभी फिर से एक तो टेंशन दे रहा हमको, प्लग काला है। वो भैया कुछ करो साफ वाफ। ठीक है भाई, साफ कर दे रहा है भाई। अभी टेंशन फिर मत दो हमको। अभी एक तो प्रॉब्लम में हम फंस के हैं। सॉकर वॉकर आ रहा है, इसका सॉकर भी चेंज होगा दूसरा वाला। तो सॉकर आ रहा है भाई लोग लेके। ओ भाई कब आएगा भाई? काम खुल जा रहा है, सॉकर आ रहा है। अभी काम भी रुका हुआ है, सॉकर का लेके काम वाम सब रुका हुआ है।
और अभी जो विजय भाई है हमारे मीटर का काम कर रहे हैं, हेडलाइट वेडलाइट का है। क्या हो रहा है भाई? अरे भाई क्या बोले यार, 4 नंबर ब्रिज में ऐसा धक्का मारी से ना, हाँ भाई ऐसा हेडलाइट सब भसा दी से। देखिए तेरा देखिए हेडलाइट वेडलाइट पूरा भसक गया है। अब भाई लोग हमको ठंडा लगा तो भाई लोग पीछे चक्का का काम वाम हो गया कंप्लीट और अभी आगे चक्का खुला हुआ है। अभी आगे चक्का का काम हो रहा है, देख सकते सही है ना आगे का, देख सकते थोड़ा चीप मार देंगे चल जाए। अभी भी शॉकर का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ भाई लोग, शॉकर का भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। और पीछे का जितना सब हो चुका कंप्लीट, बचा हुआ सिर्फ आगे का है। और भाई लोग ये देख सकते हैं आप लोग, टूटा हुआ था जो कि बहुत गंदा लगता था, वो चेंज हुई है, बहुत अच्छा लग रहा है देख के। और भी बहुत कुछ है, अभी भी आगे चक्का खुला हुआ है। पता नहीं हमको आज बाइक मिलेगा कि नहीं, या पैदल जाने होगा, देखते क्या कर रहा था। और ये जो स्क्रैच था उसको उखाड़ दिया है कि बहुत कुछ अच्छा करना है, उसको हटा के देखो। अभी नाम जो है ना, नाम को थोड़ा ना अच्छा नाम नहीं है, ब्रांड है, ब्रांड। और आगे का भी टायर वायर लग गया, ब्रेक सब टाइट हो गया है। ओके तो भाई एकदम सही। आगे का भी काम हो ही चुका है लगभग सब काम हो चुका है, बस अब मोबिल बाकी है। और पीछे का एक शॉकर जो है वो अभी तक आया नहीं है, तो देखते हैं क्या सीन रहता है और कितना टाइम लगेगा। मोबिल अब खोल रहे हैं तो लेट्स सी, देखते हैं मोबिल का क्या हाल है। भाई साहब मोबिल का हालत देखो, अल्लाह हालत खराब हो रहा है भाई मोबिल का। बाइक का जान यही है भाई लोग, देख सकते हो आप लोग, बाइक का जो मेन जान है यही। और आवाज़ आता होगा, काम वाम चल रहा है भैया, टाइमली इस चीज़ को चेंज करते रहते हैं हमेशा। क्या मतलब 2 महीना, 2.5 महीना, 3 महीना में तो मेरा बाइक सर्विस में आता ही रहता है। 2.5-3 महीने के अंदर भाई लोग बाइक को सर्विस में देना बहुत ज़रूरी होता है, चाहे कोई भी बाइक हो। और ये रहा मोबिल फिल्टर, जो कि हर बाइक में नहीं लगता मोबिल फिल्टर, देख सकते हो आप लोग। मोबिल जो कि मॉड्यूल का है, बहुत अच्छा कंपनी का है। तो मोबिल जब भी डलवाना भाई लोग, अच्छा कंपनी का डलवाना, जेन्युइन मोबिल डलवाना। मेन बाइक इसी पर चलता है, मोबिल पर। अभी मोबिल फिल्टर का हालत देख सकते हो आप लोग, निकालो। और भाई लोग नया मोबिल फिल्टर का हालत देख सकते हो आप लोग। और अंदर जाने के बाद कैसा हो जाए चेंज ना। अब पुराना का हालत देखो, नया का हालत देखो। मोबिल डला रहा है आगे। मोबिल का कलर देखो जा रहा, कैसा निकलेगा, कैसा काला। और भाई लोग फाइनली दूसरा सॉकर भी आ गया और अब ये सॉकर लगेगा और बाइक रेडी। देख सकते हो आप लोग, बाइक को चमका दिया है तेल लगा के। और बस ये सॉकर लगेगा और ये पीछे का लगेगा, बाइक रेडी। हमें बहुत ज़्यादा बोल गया और अभी लोग सॉकर वो लगा रहे हैं। मेरा 2 तरफ 2 आदमी जल्दी लगा रहा है, बहुत जल्दी लगेगा, क्या के लिए देर बहुत ज़्यादा हो गई है। फाइनली मेरा बाइक का काम हो गया है भाई लोग, पूरा बाइक नया हो गया, चम कर रहा है। और अभी हम इसको जा रहे हैं टेस्ट ड्राइव लेने के लिए। और भाई लोग फाइनली मेरा बाइक का काम हो चुका है। देख सकते हो आप लोग, बाइक फुल रेडी, एकदम फुल टायर्ड हो गया हुआ है। बचा कुछ सिर्फ स्टिकर का काम है, जो कि वो हम ट्यूसडे को करा लेंगे। ये ट्यूसडे को सिर्फ मेरा बाइक का ऊपर व्लॉग होगा, जितना स्टिकर का काम है सिर्फ वो सब होगा। और बाइक बार बंद हो जा रहा है, इसलिए कि बाइक ठंडा हो चुका है, इसलिए बाइक बार बंद हो जा रहा है। ठंडा बहुत ज़्यादा भाई लोग, ठंडा इस कदर बढ़ गया ना, कि बिना ये तो भाई फुल पावर में हमको फुल सपोर्ट कर रहा है भाई। ये टोपी जो है ना बहुत अच्छा, हम इसलिए इसको ज़्यादा पहन रहे हैं। आप लोग भी सोचते होंगे हर वीडियो में बार क्यों पहन रहे हैं इसको, तो भाई लोग ये बहुत सही है भाई। अंदर एक स्वेटर पहन के ऊपर से इसको डाल ले रहे कान में ना, एकदम फुल पावर में गर्म कर दे रहा है। ये वीडियो को भी करते हैं यहीं पे एंड, और अभी जा रहे हैं घर। तो आशा करते हैं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जल्दी से जल्दी 1 के करो भाई लोग। मिलते हैं ऐसे नए वीडियो, तब तक के लिए
बाइक भी बहुत ज़्यादा ठंडा हुई है मेरा, तो अभी बाइक को भी थोड़ा सा गर्म करेंगे ना टालते हुए।